ब्लॉग में आपका स्वागत है। बड़े भाई छोटे भाई सारी भाई बहन को नमस्ते। अभी हम टायर दिखाएंगे। एक बगल से गुड्डी पसंद करिएगा और उनका साइज बता देते हैं। टायर साइज है 14/9/28 BKT का। आप देख सकते हैं कैसे जंगल के बीच बहुत बढ़िया बढ़िया नए टायर पड़े हुए हैं। रिम भी यहाँ मिल जाते हैं। ग्रीन टायर सर्विस नमस्कार से बिलोंग कर रहा हूँ। तो ये है टायर 18/4/30 का। गुड्डी देख लीजिए। टायर है MRL का। यहाँ टायर सभी कंपनी का मिलेगा। ये है 14/9/28 देख सकते हैं आप, BKT कंपनी। इनका गुड्डी थोड़ा गैप बहुत ज़्यादा होते हैं, इसीलिए स्लिप नहीं करेगा ये। देखिए कितना अच्छे अच्छे रिम ऐसे पड़े हुए हैं। ट्रैक्टर फ्रंट रिम है। इनका गुड्डी दिखा देते हैं। 14/9/28 BKT का गुड्डी ये है। टायर गुड्डी नए टायर है, एकदम बिल्कुल नए टायर। और भी दिखाएंगे हम। चौदह 9/28 गुडियर कंपनी का। ये वाला टायर है 14/9/28 गुडियर कंपनी का। ये थोड़ा चला हुआ है टायर, सेकंड टायर जिसे बोल देते हैं। देखिए यहाँ से पता आपको लग जाएगा चला हुआ है। तो कुछ सस्ते टायर दामों में मिलेगा गुडियर कंपनी का। ये नए टायर है अपोलो। यहाँ पर 1016, 1116, 916 और 2116, 1616 सभी टायर मिलेंगे। ट्रैक्टर के फ्रंट टायर साइज बोले अभी हम। ये देखिए 1116 टायर है, ऐसे पड़े हुए हैं। 1116 8 प्लाई। ये गिट्टे गिट्टे टायर है। ये देखिए ये वाला। पहले ऐसा टायर बहुत पसंद करते थे, अब इनसे भी बड़े बड़े चलने लगे हैं। गुडियर का है टायर 16/9/28 बजरा सुपर। ये वाला बिल्कुल नए टायर है, बाहर में पड़े हुए। 750 नंबर टायर ये है, हाकी गुड्डी से बोलते हैं। 750 नंबर टायर साइज भी दिखा देंगे हम। अलायंस कंपनी का टायर है। 750 60 30.5 अलायंस कंपनी। ये वाला टायर पंजाब में मशहूर है, स्वराज ट्रैक्टर में, जो फ्रंट टायर है। ये वाला टायर अभी नई फिटिंग किए हैं। फिटिंग करेंगे तो अगली ब्लॉग में ज़रूर है शेयर करेंगे। ये वाला टायर तो फिटिंग किए हैं, दिखाएंगे रिम में। ये है 710 50 22.5 टायर साइज है। IMP अलायंस कंपनी का है। इनका गुड्डी देख लीजिए। इनको गुड्डी अलग है, साफ गुड्डी है। उनका बर्फ़ वाला गुड्डी है, बर्फ़ी गुड्डी बोल देते हैं। ऐसे हमारे ब्लॉग में बने रहिए। हम टायर वीडियो ब्लॉग बनाते रहते हैं और शेयर करते रहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाइक शेयर करें। साथ साथ हम दिखाएंगे अब ट्रैक्टर। सभी तरह के यहाँ ट्रैक्टर मिलेंगे आपको देखने के लिए। हिंदुस्तान भी है, आयशर भी है, न्यू हॉलैंड दूगो है, फोर्ड भी है,
मैसी घर पे खड़ा है, ये तो गोदाम है। यहाँ सस्ते भाव में टायर मिलता है, गिरन टायर सर्विस नमस्कार। आप यहाँ आके टायर ले सकते हैं सस्ते दामों में। पूरे पंजाब में टायर महंगा मिलेगा, जहाँ मर्जी रेट पता कर लीजिए, सगरे महंगा मिलेगा। और गिरन के टायर की सर्विस दुकान पर आइएगा तो यहाँ पे टायर का दाम कम हो जाता है। कम इसीलिए हो जाता है, इनके पास कंपनी सभी है और डीलर है। गिरन टायर सर्विस छोटा मोटा डीलर नहीं, बहुत बड़ा डीलर है। सभी कंपनी का डीलर है। कोनो साइज खोज लीजिए टायर, यहाँ सभी मिलेंगे, नए पुराने सब मिलेंगे। देखिए रिम, जिनको ज़रूरत है रिम का वो आ सकते हैं गिरन टायर सर्विस नमा शहर में, आके ले जा सकते हैं। दुकान पे आइए, टायर लेकर जाइए, एंजॉय करिए। ये टायर आ गया 16/9/28 गुडियर कंपनी का, DT 195 12 प्लाई। टायर है नैलून। नैलून जिनके ऊपर लिखा हुआ है ना, उनमें धागे होते हैं, नैलून का धागा होता है। इनका गुड्डी भी दिखा देते हैं, बहुत बढ़िया गुड्डी है, नया टायर है। यह है ट्रैक्टर का फ्रंट टायर 4x4। वो देखिए 32 इंच रेम है, जो गन्ना सिरने के लिए होता है रेम। बड़े बड़े गन्ने में ट्रैक्टर चलाना है, हल चलाना है तो रिम चेंज कराना होगा, तभी होगा। ज़रूर आइए बड़े भाई गिरन टायर सर्विस नमस्कार में टायर लेने के लिए। जिन भाइयों को टायर लेना है तो लेना है, आइएगा। और यहाँ पे नहीं सस्ता मिला पूरे पंजाब से, फिर हमें कमेंट में बताइएगा कि भाई रेट में कोई फ़र्क ही नहीं है। फ़र्क होगा तो खुद आप वीडियो शेयर करेंगे। ये ट्रैक्टर आ गया आयशर। देखिए मॉडल देखे होंगे बड़े भाई, कभी न कभी ज़रूर देखे होंगे। हमारा मालिक बोल रहे थे सबसे पहले ये ट्रैक्टर लिए थे आयशर 12,000 में नवा। अभी देखिए 12,000 का है, काम भी दे दिया और दाम भी दे दिया। ट्रैक्टर रखे हुए हैं सभी तरह का, लेकिन आयशर है, निशानी है अपन का गिरन टायर्स। इधर हिंदुस्तान आ जाते हैं। जो अच्छा ट्रैक्टर कोई नहीं स्टार्ट करेगा, हम खुद करेंगे। और होता भी नहीं है किसी से, हैंडल से करना होता है। फोर्ड
ऐसे हमारे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर रखें। जो सब्सक्राइब किए हुए हैं वो बेल घंटी ज़रूर बजा रखें। जल्दी से जल्दी हमारा ब्लॉग आपके पास पहुँचे। वीडियो अंत कर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।